उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। और आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो है नज़ला, जुकाम और खांसी। जैसे ही आपको पता है कि सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका है, जैसे ही आप ठंडी जगह पर जाते हैं तो आपको नज़ला, जुकाम और खांसी शुरू हो जाती है। इसके साथ गले में खराश, गले में दर्द, ये तमाम चीजें होने लगती हैं, जिससे आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। बड़ी बड़ी एंटीबायोटिक इस्तेमाल करनी पड़ती है, इंजेक्शन लगवाने पड़ते हैं। अगर आप इन तमाम चीजों से बचना चाहते हैं तो मैं आपको एक कहवा बताने वाला हूँ, जो आपकी तकरीबन तकरीबन आपके किचन में दस्तयाब होगा। कोई ज्यादा महंगा भी नहीं है, आसान सा है। आपने 5 से 6 चीजें जो नॉर्मल है, आपको बड़ी लगे 5 6 चीजें नहीं है, ऐसी बात नहीं है, नॉर्मल सी चीजें हैं। आपने उसका कहवा तैयार करना है, इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपका नज़ला, जुकाम जो खांसी है, बगला वो बिल्कुल आप उससे आपकी हमेशा के लिए जान छूट जाएगी। क्या है, हमेशा के लिए जान छूट जाएगी। और आपको एक अच्छे टेस्ट होगा। क्या चीज होगी? एक अच्छा टेस्ट होगा। नंबर 1 पे आपने क्या चीज लेनी है? दालचीनी। दालचीनी के वैसे भी बहुत सारे फायदे हैं। इसके अलावा अगर आपको नज़ला, जुकाम है तो उसमें दालचीनी बहुत अहमियत की हामिल है। दालचीनी, लौंग, क्लोव, और इसकी मिकदार आपको साथ बताता चलो। दालचीनी का 1 इंच का टुकड़ा, लौंग 2 अदद, सौंफ आधा चम्मच, और इसके साथ आपने शहद मिक्स करनी है। आपने 1 कप पानी लेना है, उसको उबालना है। उस जैसे पानी गर्म हो जाए, ये चीज उसके अंदर डाल दें। जैसे ही पानी आधा हो जाता है, अगर आप डायबिटीज है आप शहद ना डालें। अगर आपको डायबिटीज नहीं है, शुगर के मरीज नहीं है, तो आप इसमें आधा चम्मच शहद डाल दें। सुबह दोपहर शाम 1 1 कप आप नोश करें। इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आपका जो नज़ला, जुकाम, खांसी है, या मौसम के लिहाज से या वैसे है, या गले में दर्द है, इंशाल्लाह इंशाल्लाह खत्म हो जाएगी। और आप परमानेंट ठीक हो जाएंगे, ना आपको डॉक्टर के पास जाने की जरूरत पड़ेगी, और आप घर में ही ठीक हो जाएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो आपने चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, और साथ में लगे बेल के आइकन को जरूर दबाना है, ताकि नई आने वाली वीडियो और मुख्तसर वीडियो आप तक पहुंच सके। तो अपने भाई को दीजिए इजाजत। खुदा हाफिज़, अस्सलाम, जज़ाकल्लाह।